السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 116 سے 119 تک کی آیات کو ترکیب کریں گے, ان کو انالائز کرتے ہیں ان شاء اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آیت جو ہے, تو یہ والی آیت تو آئی تھنک ایک ہی سسٹر کور کر لیں گی ان شاء اللہ. چھوٹی آیت ہے, اتنی بڑی نہیں ہے. تو پہلے میں رول نمبر اناؤنس کرتی ہوں. رول نمبر 27, 28, 29 یہ والی تو نہیں ہے. رول نمبر 31 سسٹر روبی, آپ سٹارٹ کریں انشاءاللہ. واو استنافیہ ہے. ٹھیک ہو گیا. قالو فعل ماضی خاص اور لا مستقبل صفت میں مبنی ہے اور یہ اس میں ہم فاعل. تھوڑا سا آپ مائک کو پاس کریں, آپ کی آواز تھوڑی کم آ رہی ہے. آگے اب اتخذ پہ آجائے. آواز جی جی بولیں, اتخذ پہ سٹارٹ کریں, دیکھتے ہیں. حمزہ اور دال اس کا روٹ لیٹر ہے, باب اختیار سے میم, اور یہ فعل ماضی ہے اور اب کلیئر اس آواز کا آپ کی, ماشاء اللہ. مطلب اب آ رہی ہے میم آواز جی کلیئر جی ہے. آواز کلیئر ہے بالکل, ماشاء اللہ. اور حضرت یہ باب کون سا جلالی ہے؟ میم باب اختیار ہے. ٹھیک ہو گیا. آگے لفظ جلالہ میم اس کا فائل ہے, اتخذ فعل کا. ٹھیک. اور میم ولدن جو ہے یہ اس میں ذات ہے, یہ مفعول بن گیا میم. بالکل ٹھیک. ابھی ہم سبحانہ پہ ہم بعد میں جاتے ہیں, پہلے اتنے حصے کو کور کر لیتے ہیں کہ اب یہ کون سا جملہ بنا. میم اتخذ فعل اپنے فائل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کے یہ فل کے قالو کے لیے مفعول القول یا مفعول بھی بن گیا, پرفیکٹ, ماشاءاللہ. اور اینڈ پہ کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ بنانا. جملہ فعلیہ. اتنے حصے کا ترجمہ بھی کر لیتے ہیں, ٹرانسلیٹ کریں. اور انہوں نے کہا اتخذ بنا لیا, اللہ نے بنا لیا اولاد. بالکل, اولاد کی جگہ آپ بیٹا کہہ لیں کہ اللہ نے بنا لیا ایک بیٹا یا کوئی بیٹا. ٹھیک. اچھا ابھی کیا ہے کہ اب سبحانہو کے پر آئے. میم سبحانہ یہ مدافع مدافع الیہ ہے ہاں اور یہ ایک مرکب اضافی ہے. میم یہ کسی محدود فعل کا میم کسی کہا ہاں اس کے فعل محدود ہے میم کو اور جی جس کا جی ایک مفعول معذوف فعل کے لیے ہے. مفعول بنے گا, اور مفعول مطلق کہا جاتا ہے کہ یہ نصب بھی ہو یا اس طرح سے کوئی ایک فعل ہے جس کا ایک یہ مفعول مطلق ہے اور فعل محذوف ہے وہاں پہ, تو یہ بھی اس کو ایک الگ سے جملہ فعلیہ پھر بنا لیا جائے گا. اور جملہ اعتراضیہ اس کو اس لیے کہا جائے گا کہ کیونکہ جو اگلا حصہ ہے وہ عطف ہو رہا ہے اس جملے کے اوپر, تو وہ دو معنی معطوف علیہ اور معطوف کے درمیان میں ایک جملہ آ رہا ہے, تو اس لیے جب دو چیز کسی دو جز کے بیچ میں کوئی ایک چیز آ جائے نا کوئی جملہ, اس کو مترزہ یعنی اعتراضیہ پھر بیچ میں کہا جاتا ہے. تو اس کو ٹرانسلیٹ کریں. اور پاک ہے وہ, بالکل ٹھیک ہو گیا. اب اس کا اگلا حصہ کریں. اتخذ کیسے بنا ہے وہ میں انشاءاللہ آگے, یہ پوری آیت کمپلیٹ ہو جائے تو پھر میں اتخذ بتاؤں گی, کیونکہ اس میں جو فرسٹ روٹ لیٹر ہے حمزہ ہے لیکن وہاں پہ حمزہ نظر آ نہیں آ رہا. تو ابھی آپ سب اپنے مائک چیک کر لیں پلیز. سسٹر نسرین کامران آپ کا مائک میوٹ کر لیں. اچھا جی سر آپ سٹارٹ کریں سسٹر روبی. بن ہر جو ہے حرف عطف ہے میں اور میں لہو جار مجرور یہ خبر مقدم ہے میں. بالکل ٹھیک. ماں اس میں موصول ہے اور بھی حرف جر ہے اور السماواتی والارض میں یہ مرتب اصلی ہو کے حرف جر تھی کے لیے مجرور ہو رہا ہے اور میں یہ مجرور ہو کے یہ قلعہ بن رہا ہے ماں اس میں موصول کے لیے. ماشاءاللہ بہترین. اور اسے اور یہ موصول میں اپنے سر سے, خلاف سے مل کے میم یہ مبتدا مؤخر ہو رہا ہے پرفیکٹ. اور خبر مقام مقام خبر مقدم مبتدا مؤخر مل کے یہ جملہ اسمیہ ہو رہا ہے. جملہ اسمیہ ہو رہا ہے, اور یہ اس جملے کا عطف ہو گیا پچھلے جملے پہ, اور اس کے بیچ میں سبحانہ ایک الگ سے جملہ تھا. آپ ٹرانسلیٹ کریں. بلکہ اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں. بالکل ٹھیک. آپ نے یہ اسی کے لیے کیوں زور کیوں لگایا اس پہ؟ اس کے لیے بھی تو کہہ سکتی تھی. خبر مقدم
مقام خبر مقدم لہو. परफेक्ट परफेक्ट, यही लबो लहजा माशाल्लाह। देखिए हम सीख रही हैं कि हमने इसको किस अंदाज में आयत का तर्जमा करना है, कि हम आपने ये नहीं कहा कि उसके लिए है, उसी के लिए है। इसके अंदर एक जोर पैदा हुआ, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे खबर मुकदम हो गई है। अक्सर लोग जो है ना, बहुत सी जो न्यू स्टूडेंट्स आती हैं, वो कहती है हमें क्या जरूरत है ये पता करने की कि मुबतदा क्या है, खबर क्या है, बस हमें ट्रांसलेट करना आना चाहिए। तो मैं ये कहती हूँ कि जो डॉक्टर्स होते हैं उन्हें क्या जरूरत है हड्डियों का पता करने की, बस डायरेक्ट ऑपरेशन शुरू कर दे, फिर जोन सी मर्जी हड्डी टूट जाए, क्या फर्क पड़ता है? क्यों ऐसा नहीं है? क्या उसे पहले हड्डियों का पता नहीं होना चाहिए कि कौन सी हड्डी क्या है? उसका नाम पता चलेंगे तो राइट हड्डी के ऊपर वो अपना ऑपरेशन स्टार्ट करेगा ना। तो इसी तरह जिस तरह हम अरबी अब सीख रही हैं, तो हमें जब तक ये नहीं पता होगा कि मुतदा क्या है, खबर क्या है और वो क्यों मुकदम। अब अगर हमें पता है, एक तरतीब का पता है कि मुतदा पहले आता है फिर खबर आती है, अब खबर पहले आई है तो फिर हमने अब ट्रांसलेट, अब हमें तर्जमा ही तो सीखना है, उसका लब लहजा ही तो सीखना है। तो वो हमें जब तक नहीं पता चलेगा ये मुतदा खबर या फाइल मफूल, तो ये मुतालिक अमून पहले आता है तो उससे भी ट्रांसलेट में चेंज आता है। तो ये चीजें ही तो हमें पता होंगी, इनके नाम पता होंगे तो ही हम सही अंदाज में तर्जमा कर सकेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, अगले हिस्से को देखते हैं, अब इसको कंप्लीट कर दें। कुल्लुन जो है ये मुदाफ मुदाफ है मैम, और लहू जो है ये जान एक पानी मुदाक बोल सकता है, नहीं मैं मुब्तदा बनेगा मैम, सॉरी कुल्लू मुर्तदा। मुब्तदा अच्छा, बनेगा मुदाफ मुब्तदा आपने है वैसे कह दिया था, लेकिन अब मैंने कहा ये क्या मुदाफ बन सकते, तो क्या वजह ये मुदाफ क्यों नहीं बन सकता? मैम भी, चूंकि इसका मुदाफ ले नहीं आ रहा है. अच्छा, ये वजह है, और कोई इसके अंदर, कोई इसके अंदर कोई वजह नजर आ रही है कि मुदाफ क्यों नहीं बन सकता, मुदाफ नहीं बन सकता, ये क्या वजह है इसके अंदर? कुल्लुम को कुल्लुम तीन तरह से शायद आता है मैम. कुल्लुम मतलब एक सिर्फ नकरा आता है तो ये मतलब मुब्तदा बनता ठीक है, लेकिन ये मुदाफ क्यों नहीं है, इसमें ऐसी क्या एक क्लियर निशानी है कि ये मुदाफ नहीं बन सकता? है मैम. ये इसके तनवीन है. खिलाफ तनवीन है, ठीक है, ये तनवीन बता रही है कि ये मुदाफ नहीं बन सकता। ठीक है, आगे लहू पे आ जाएं। ये मुतालिक खबर मुकदम है और मैम फानितून जो है ये इक्वल फाइल के बदन है मैम, और ये खबर है और ये फाफ दून था इसका रूट लेटर है बिल्कुल ठीक, अब ये एंड पे कौन सा जुमला बन गया? मैम. ये जुमला इसलिए हो ठीक हो गया, ट्रांसलेट। गया और कुल्लुन सब उसी के लिए है, फानितून फरमा बरदार. यहाँ पे भी उसी के लिए, उसके लिए नहीं, उसी के लिए, सब उसी के फरमा बरदार हैं या उसी के लिए फरमा बरदार है। गुड, क्योंकि यहाँ पे भी खबर अब जो है मुकदम हो चुकी है, मुतालिक की खबर। ठीक हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे हमारी 116 आयत कंप्लीट हो गई है। जजाकल्लाह खैर सिस्टर रूबी, आपने बहुत अच्छा बेहतरीन किया माशाल्लाह। अभी हम देखते हैं कि इत्तखज़ा जो है ना, ये कैसे बना। हमजा खौर्दा 273 टाइम्स ये रूट लेटर्स कुरान मजीद में आए हैं, और इसका पहले हम देख लेते हैं कि जब हमजा फा कलिमा पर हो, देखिए हमजा इस वक्त फा कलिमा के ऊपर है, ठीक है, तो अब यहाँ पर इसमें रूल है कि और वो बाब इफ्तियाल से हो, ठीक है, सिर्फ बाब इफ्तियाल की बात होगी। अगर ये रूट लेटर बाब इफ्तियाल पे आएंगे और उसमें हमजा पहले पहला रूट लेटर होगा, फर्स्ट रूट लेटर, तो फिर हमजा जो है वो ता में बदल जाएगा, फिर दो ता इकट्ठी हो जाएंगी, क्योंकि बाब इफ्तियाल की भी ता है और दूसरी भी ता, हमजा भी ता में बदल जाएगा, तो दोनों ता को मदगम कर दिया जाएगा, उनका इदगाम उनको मर्ज कर दिया जाएगा। तो अब आप प्रैक्टिकली देखेंगी तो फिर आपको इंशाल्लाह सही समझ में आएगा। बाब इफ्तियाल से यही रूट लेटर 124 बार कुरान मजीद में आए हैं। तो अब इसमें देख लेते हैं कि इफ ताला के वजन के ऊपर हमने इन्हीं रूट लेटर्स को डाला तो ये बना इतखजा। अब इसमें मैंने थोड़ा झटका दिया है, ठीक है, क्योंकि हमजा आ रहा है तो हमें हमजा के ऊपर जब जजम हो तो झटका देते हैं तजवीद रूल के मुताबिक। अब हमने उसके अरबिक के मुताबिक हमने क्या है कि ये जो हमजा है इसको बदलना है, चलिए इसका मुदारे भी साथ ही आप सीख लें, यफ्तालु, दोनों चीजें इकट्ठी हो जाएंगी, यतखिजु। तो अब इसको हम रूल अप्लाई करते हुए ये जो हमजा है ये ता में बदलेगा, ये जो हमजा है इसको ता में बदला, नीचे भी जो हमजा है यानी कि मुदारे में भी हमजा को ता में बदल दिया, यानी कि ये रूल जो है ये सिर्फ माजी के लिए नहीं मुदारे के लिए भी है, ठीक है, दोनों की हमजा जो है वो ता में बदल गई। अब दो ता इकट्ठी हो गई हैं, दो ता इकट्ठी होने की वजह से क्या होगा, इन दोनों ता को मर्ज कर दिया जाएगा, और आइडियल सिचुएशन है कि पहली ता साकिन है, दूसरी ता हरकत वाली है, तो दोनों को जब मर्ज कर दिया तो वो तशदीद आ गई उसके ऊपर, शद्दा आ गया, ठीक है, इत्तखज़ा, तब ये शद्दा आई उसके ऊपर क्योंकि दो ता आई थी, और यत्तखिज़ु, इत्तखज़ा का मतलब उसने बना लिया, उसने बनाया,
और ये तखजु वो बनाता है। ठीक, तो यहाँ पे भी क्या था कि अल्लाह ने बनाया बनाया या बना लिया। यहाँ पे इतखज़ा हमारा अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हुआ। अब हम आयत नंबर 117 पे जाते हैं। रोल नंबर नेक्स्ट हमारे पास साथ कौन है? सिस्टर जो है रूबी तक हमारा चला था। ताहा बाइदर रोल नंबर 32, रोल नंबर 33, 34 शमा परवीन जी बाजी, मैं जी, शो स्टार्ट अस्सलाम अस्सलाम करें। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। जी। बदीउ मुजाफ है, और जी असमावाती मुजाफ इलेही है, और मातूफ इलेही है। वल अर्द में वाव मातूफ वो है, हरफ अत्फ है। जी अल अर्दी जो है मातूफ है असमावात पे। ठीक हो गया। ये पूरा इसका मतलब है, कौन सा मरकब बना फिर? ये मुजाफ मुजाफ इलेही का मुरक्कब बना, मुरक्कब इदाफी। नहीं, असमावाती अच्छा, वल अर्दी, ये इतना ऐसा कौन सा मरकब बना मातूफ अलैह ये मातूफ से मिलके मुरक्कब मरकब मुरक्कब अदफी। अदफी। अब ये पूरा मरकब अदफी जो है, अब बदीउ मुदाफ के लिए क्या बनेगा? मुजाफ मुदाफ। इलेही, मुजाफ इलेही। सिस्टर सिस्टर शगुफ्ता, आप अपना माइक म्यूट कर लें प्लीज। आप सब पार्टिसिपेट जरूर करें, अपने अपने तौर पे पार्टिसिपेट जरूर करें, लेकिन माइक म्यूट रखें। अच्छा, अब मुदाफ और मुदाफ मुदाफ और मुदाफ इलेही मिल करके मुरक्कबे इदाफी बन गया। मेरी आवाज नहीं आ रही क्या? इजाफी को भी आप कुछ बनाएंगी ना, यानी कि ये इस वक्त रफा हालत में है, तो ये रफा हालत में हाँ, क्यों है, ये क्या बनेगा? मुब्तदा बनना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कुछ है नहीं आगे। यहाँ पे हाँ मुब्तदा नहीं, यहाँ पे इसको हम खबर बनाएंगे एक महजूफ मुब्तदा के लिए। मुब्तदा अब के लिए जी, हाँ, ये खबर हो गई एक महजूफ मुब्तदा। अब मुब्तदा यहाँ के पे लिए। मुब्तदा के लिए ना दो ऑप्शन बताई जा रही हैं कि या तो यहाँ अच्छा पे अल्लाहु मुब्तदा है या फिर हुआ मुब्तदा है। जी ठीक है, जी तो जी दोनों में से फिर जी अगर हम हुआ कहेंगे तो फिर हम उसको उसको राजे करेंगे, उसको उसको हम कहेंगे कि ये लौट रहा है अल्लाह की तरफ। और कुछ जो कहते हैं कि अल्लाहू यहाँ पे मुतदा है, तो वो तो डायरेक्ट फिर हमें पता है अल्लाह ही की बात हो रही है। ठीक है, तो या तो इस्मु अलम है या फिर जमीर लाएंगे, लेकिन उस जमीर का फिर हमने नोटिस करना है कि हुआ की जमीर किधर जा रही है। तो अल्लाहू जी यहाँ पे अगर हम मुतदा बनाएंगे तो इसका मतलब अल्लाह है, और क्या है वो फिर आगे खबर आ रही है। ठीक है, तर्जुमा करें। जी वो बनाने वाला है आसमानों को और जमीन को। बिल्कुल ठीक, अल्लाह जमीन और आसमानों का पैदा बनाने करने वाला, वाला। अच्छा, बनाने वाला या पैदा करने वाला, यहाँ पे ये जो है ना बदिया, ये वो चीज होती है जो कुछ भी ना हो पैदा और फिर कर। उसकी चीज बनाई जाए, हाँ कुछ हाँ हाँ भी ना नई हो, नई चीज। हाँ तो बिल्कुल नई चीज, तो वो अल्लाह ही है जो ऐसा कर सकता है, और तो किसी में ये नहीं, ऐसे कोई कर सकता। ठीक हो जी गया, तो अगर यहाँ पे हुआ होगा तो फिर हम कहेंगे कि वो जमीन और आसमान का पैदा करने वाला है। ठीक, जी जी ओके, अब अगला हिस्सा करें। वाव जो है हर्फ इस्तनाफिया है, और ईजा जो है शर्त के लिए आता है, हर्फ शर्त कहेंगे। अच्छा, बाव और खाते भी आप कर सकती हैं और इस अच्छा तरह करना चाहिए तो ऑप्शन है। ठीक है, जी, आगे का भाव। और कदा जो है फेल माजी है, और फेल माजी है। काफ नाकिस का है ये फेल, काफ जाद या इसका रूट लेटर है। ठीक है, कौन से और बाप से अम होगी? कदा यकदी बाप दरबा से, वेरी गुड, माशाल्लाह, फाइल। और फाइल इसमें तो आगे दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसी में मुस्ततिर है। बिल्कुल, हुआ वो है, की हुआ की जमीर है। गुड, और अमरन जो है उसका मफूल भी है। बिल्कुल ठीक। और उसके बाद अब फा इतनी से जब, तो आप क्या अच्छा बनाएंगे? इसको इसको पूरा ये कौन सा जुमला बनेगा? शर्तिया जुमला बनेगा ना हाँ, पहले कहेंगे जुमला फेलिया हो के शर्त है ये, कोई जी, बोलने नहीं आ रहा। बात नहीं जुमला फेलिया होके जी, शर्तिया जुमला बने, फेलिया शर्त है। होके शर्त बनेगा। बिल्कुल फिर फा आता है ये शर्त वाले जुमले में अटैच करने के लिए आगे, तो फा बिल्कुल, हर्फ ठीक
है, यहाँ पे हर्फ शर्त के लिए आया है, जवाब शर्त के लिए। और हम्म, इन्नमा जो है केवल की मीनिंग देता है, और ये यहाँ पे हस्र पैदा करने के लिए आया है ना बिल्कुल ठीक, जी। बिल्कुल ठीक। इन्ना यहाँ पे हर्फ ताकीद भी कह सकते हैं, ताकीद के तौर पे। और माँ जो है, माँ माकूफा, ये जो है ना, यानी कि इन्ना का जो माइका असर है का वो रोक देता है। बिल्कुल रोक देता है, हाँ माई काफा ये रोक ठीक, देता है। यकूलू जो है जुमला फेलिया है, और मुजारे का सीगा है, काला यकूलू से है, बाब नून से, ठीक। फाइल, नून हाँ, और फाइल भी इसी में मुस्ततिर है, आगे दिख नहीं रहा इसलिए, तो वो हुआ और होगा। हुआ हो जाएगा। और लहू जिससे बात की जाती है वो लाम सिले के साथ आता है, ठीक, तो और ये क्या क्या तो ये है, लहू कौन सा है? मुरक्कबे जारी है, मुरक्कबे जारी है, जार मजरू शिबु जुमला, मरकब जारी होके ये क्या बनेगा? मुरक्कबे जार होके नहीं याद आ, नहीं यकूलों समझ के लिए आप क्या बनाएंगे इसको? फेल का, फेल का फेल, मुताबिक। हाँ फेल था, मुतालिक फेल, मुतालिक फेल, ठीक, मुतालिक अब फेल। और आगे जो कुल बात किया कही जाती है उसको मकुरुल कॉल कहते हैं, तो यहाँ पे कमांड की बात हो रही है ना, कुन अमर है, फेले अम्र है, फेले अम्र है, काना या कुनु से है, कुन अमर है उसका, ठीक हो गया। उसमें अजवफ अंतिम का, में अजवफ का फिर सी, अजवफ का फेल है, ना कि हाँ सही है। हाँ अब ना हाँ ये पूरा आपने ऑलरेडी माशा बता दिया कि जिसमें कि अजवफ ये है ना मकबूल बाजी, ये किया जाएगा, नाकिस नहीं है, अजवफ है ना ये, अजवफ, ये अजवफ है, अजवफ है। हाँ तो अजवफ है, अंत दूसरे इसका तरफ का फा, दाव वाला थी, ये मकुलुल कौर है ये जी। मकबूल कोल हो गया, यानी मकबूल बन गया यकूलु फेल के लिए। अब इतना हिस्सा जो है, अब ये क्या बनेगा? इसकी जवाबु शर्त हो जाएगा ये ये पूरा जाबू जुमला, शर्त, ये पूरा जुमला फेल गया जो है, जाबू शर्त बन जाएगा। अब इसका तर्जमा। और जब वो इरादा करता है ना, कजा का मतलब, जब वो, फैसला करना, फैसला, हाँ काजी क्या, जब वो, काजी से ध्यान हाँ में रखो, काजी फैसला हाँ करते हैं तो कदा भी जब, उसी से ही है। हाँ जब इरा का इस्तेमाल होता है तो प्रेजेंट में देंगे मीनिंग, जब वो इरादा करता है या फैसला करता है किसी कमांड का, किसी फैसले का, तो सिर्फ वो कहता है उससे हो जा, बिल्कुल, तो सिर्फ कहता है उसे हो जा, हो जा, यानी उस काम को कहता है। ये हु की जमीर अमरन की तरफ जा रही है, हु की जमीर अमरन, यानी उस काम को कहता है हो जा। तो आगे इसका फिर, क्योंकि वैसे मैं कोशिश कर रही थी कि यहीं पर एडजस्टमेंट हो जाए फा या कून की, नहीं पर आ रहा वो था, हाँ नहीं फिट आती नहीं थी। हो रहा चलो वैसे भी जुमला अलग बन रहा है, तो इसको हम ये फा था। इस्तेनाफे बना लेते हैं, आगे चलें। हाँ, और यकूनु ये जुमला फेलिया है, यकूनु तो वो हो जाता है ये इसमें जुम ये मुजारे जो है, रूट लेटर और बाब बिल्कुल वही है जो कुन में इस्तेमाल हुए हैं, तो हाँ इसका इसम काफ बता दें, कौनु, इसका क्या बताएं, इसम, इसका इसका काना यकुनी इस, का इसम होता है ना, फाइल नहीं होता। अच्छा, इस्मु काना, खबरु काना, हाँ तो इसका इस्मु वो हुआ मुस्ततिर है ना उसी में, हुआ मुस्ततिर है, बिल्कुल हुआ बिल्कुल। मुस्ततिर, अब ये एक अलग से जुमला बन गया, ट्रांसलेटर, जुमला फेलिया ट्रांसमिशन वो हो जाता है, वो वो हो हो जाता जाता है। है, तो ये हुआ कि जो इसके अंदर जमीर थी वो किधर जा रही है, कौन हो जाता है? तो हाँ अमर जो कमांड वो वो कह, हाँ तो वो हो काम जाता है, यानी कमांड की हो तरफ, जाता है, बिल्कुल वो कमांड की तरफ दौड़ रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक हो गया, अलहमदुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे 117 आयत भी हमारी कंप्लीट हुई। जजाकल्ला खैर सिस्टर, माशाल्लाह आपने बहुत बेहतरीन किया। जज़ाकअल्लाह भाई, नेक्स्ट नेक्स्ट आयत के लिए सिस्टर शीरीन आप आ जाएं, नेक्स्ट रोल नंबर आपका है। जी बाजी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बिल्कुल, स्टार्ट करें शिरीन। इसमें इस ये आयत थोड़ी बड़ी है, तो ये आप में और जो नेक्स्ट सिस्टर सायरा खान है उनमें हम डिवाइड कर लेते हैं। जी पहली दो बाजी, स्लाइड्स आप कर लें, फिर बाकी सिस्टर सायरा, सायरा नाम है ना जी, सिस्टर सायरा, फिर आप रेडी रहिएगा तो स्टार्ट आज करें। यहाँ पे शोर बहुत है, मैं नहीं कर पाऊंगी। चलो कोई बात नहीं, कोई और सिस्टर कर लेंगी फिर इंशाल्लाह। अच्छा, तो आप स्टार्ट करें सिस्टर, क्या नाम था? जी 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 हेलो, जी स्टार्ट करें।
हाँ, वाव हर्फ इस्तेनाफ, औला फेले माजी, और वाव लाम इसके रूट लेटर है, बाबे नून से है, और अलरजीना इसमें मौसूल इसका फाइल है, ठीक, ला हर्फे नफी, यालमू फेले मुदारे है, आइन लाम मीम इसका रूट लेटर है, बाबे सीन से है, और परफेक्ट। हुम फाइल है, ये सिला बनकर, ये सिला बन के अल्लजीना के लिए ये सिला बनकर पहले फाइल हो पहले तो जाएगा मैं, फाला के लिए। सिला क्या चीज बनेगी? सिला कोई चीज बनती है ना, या तो वो जुमला होता है या वो शिबू जुमला होता है, तो ये इसमें क्या चीज सिला बन रही है? ये शिबू जुमला बनेगा, ला यालमून, ये फेल है, जुमला फेलिया, जुमला फेल फेलिया फेल, जो है हाँ ये सिला जुमला बनेगा, फेलिया, जुमला फेलिया बन के सिला बन। बनेगा। अब इससे मौसूल अपने सिला से मिलकर फाइल, वैसे आप ऑलरेडी बता चुकी थी कि अलजीना फाइल है, तो जी इस जी वक्त अलजीना का इराबी हालत क्या है? अल्लाजीना का एराबी हालत मरफू है। मरफू है क्योंकि ये फाइल बन रहा है। अच्छा, अब इसका ये आधा हिस्सा यहाँ पे आया, आधा हिस्सा भी चल रहा है, लेकिन हम इसको यहाँ पे थोड़ा सा वाइंड अप करने की कोशिश करते हैं क्योंकि अगला हिस्सा भी आएगा तो एंड यही पे आएगा। तो ये कौन सा फेल बना? जुमला फेलिया जुमला फेलिया, ट्रांसलेशन करें। जी, और कहां उन लोगों ने, नहीं वो जानते, जो नहीं जानते, जो नहीं जानते, आपकी बात ऐसा लगा कि और कहा उन लोगों ने, आपने पता नहीं क्या बोला था कि वो नहीं जानते, मतलब ऐसा लगता है कि उन्होंने ये कहा है कि वो नहीं जानते, जो नहीं जानते उन्होंने कहा, जो इल्म नहीं रखते उन्होंने कहा, तो उन्होंने क्या कहा फिर आपको देखते हैं इंशाल्लाह आगे। जी स्टार्ट करें। लव ला जो है बाजी, ये लव जो है ये तमन्ना ही आएगा। यहाँ पर तमन्ना के, क्योंकि काश के मीनिंग नहीं दे रहा ना, क्यों नहीं ओके ओके, कहूंगा किसी, हाँ तो यहाँ पे दोनों आप इसको हर्फ शर्तिया, नहीं आएगा क्या? अलबत्ता शर्तिया भी नहीं है, तो इसको हम कहेंगे ये एक खास नाम है हर्फ तहद्वीर, यानी क्यों, ये शर्त का मायने यहाँ पर नहीं अलबत्ता देगा, यहाँ पे ये यह होगा कि कोई ऐसे काम की तरफ रगबत देना कि क्यों नहीं ऐसा हुआ, ऐसा क्यों नहीं हुआ, किसी चीज की तरफ रगबत देना। ओके जी, तो जी आगे चले। हाँ, युकल्लिमु फेले मुदारे है, काफ लाम मीम इसका रूट लेटर है, बाबे तफील से है ये, और ना जो है जमीरे मुत्तसिल मंसूब हो के मफूल भी ही है ये, और परफेक्ट, लगते अल्लाह जो है ये फाइल है युकल्लिमु का, वेरी गुड। और आगे फाइल मफूल बन के ये फेलिया, जुमला जुमला फेलिया हो गया। ठीक है, आओ अतफ हो गया, अब अगले इस पे आ जाते हैं। हाँ, आओ हर्फ अतफ है, ता तीना जो है फेले माजी है, हमजा ता या इसका रूट लेटर है, बाबे दौद से है ये, एक मिनट, आपने कहा फिर माजी है, दोबारा इस पे गौर करें। ता तीना पहले इसके रूट जी, लेटर्स निकाल रहे हैं। अच्छा ठीक, फेले मुदारे ही है आप जी इसके जी रूट लेटर्स निकालें। फेल मुदारे का रूट लेटर है हमजा ता या, बात कौन और सा होगी? बहुत से है ये, आता याती। अच्छा आगे। और ना जो है जमीरे मुत्तसिल मंसूब मफूल भी ही है ये, परफेक्ट, आयातुन इसमें नकीरा ये जो है ये फाइल होगा क्योंकि ये मरफू है। वेरी गुड। अब हम जो है ना ये दो यहाँ पे भी एक, ये कौन सा जुमला बना जो पहले वाला जो अभी लेकर आई हूँ मैं, युकल्लिमूना ये वाहु, जुमला फेलिया, जुमला फेलिया होकर क्या बन जाएगा? मातु फले जुमला और दूसरा कौन सा जुमला बना? दोनों ही जुमला फेलिया बेसिकली, फेलिया बन के तो मातु, मातूफ हो गया। अब इसका जो है ना इसको बनाएंगे हम इतने, अच्छा पहले ट्रांसलेशन है इसकी, ट्रांसलेट करें इसको। जी, क्यों नहीं हमसे कलाम करता अल्लाह पाक, या हमारे पास आती कोई निशानी। अल्लाह क्यों नहीं कलाम करता हमसे, या कोई निशानी क्यों नहीं आती हमारे पास? ये क्यों नहीं मैंने ब्रैकेट इसलिए डाला क्योंकि ये दोनों चीजों को कवर कर रहा है, अतफ हो रहा है ना,
तो दोनों चीजों को कवर कर रहा है। अब ये जो मरकब अदफी बना है इसको हम कहेंगे कि ये मफूल, ये मक्कुलुल कौल है, जो पीछे काला था ना कि वो जो नहीं जानते उन्होंने कहा, उन्होंने ये कहा, जो कहा है ना ये वाली सारी बात है, तो ये मक्कूला बन जाएगा मक्कूलुल कौल काला के लिए, कि यही कहा कि अल्लाह क्यों नहीं हमसे कलाम करता और हमारे पास कोई निशानी क्यों नहीं आती। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारा ये हिस्सा कंप्लीट हुआ। जजाकल्ला खैर सिस्टर शिरीन, आपने बहुत अच्छा किया, बेहतरीन। जी सिस्टर साहिब जजाकअल्लाह। अवेलेबल तो है पर उनको कह रही है उधर डिस्टॉर्शन हो रही है। रोल नंबर 37 सिस्टर रूबीना, रोल नंबर 38 मिसेस खान। अच्छा अब ऐसा करते हैं कि अब जो जोन सी भी सिस्टर पार्टिसिपेट करना चाहें वो आ जाएं। मैं कर लूंगा जी आगे। पहले देख लेते हैं सिस्टर, आप कर चुकी है ना तो पहले देखते हैं कोई और करना चाहे। सिस्टर जी मैं खालिदा, कर लूँ सिस्टर हाँ शमसा, जी मैं कर लेती हूँ। फिर सिस्टर मैं आऊँ खालिदा आप कर आगे। ली, और नेक्स्ट सिस्टर मोमिना आप रेडी रहिएगा फिर, ठीक है इंशाल्लाह। रोल नंबर 28 में आऊँ। 28 का तो आज नाम आना चाहिए था ना। सिस्टर कौसर फजल आप लेट आई हैं। जी टीचर मैं भूल गई थी। अच्छा चलो फिर ऐसा करते हैं कि सिस्टर खालिदा अभी फिर सिस्टर कौसर को करने देते हैं, ठीक है इंशाल्लाह। जी सिस्टर कौसर आप स्टार्ट करें। फेल फेल माजी नाकिस, और आप कव्वाली का फिर मौला स्टार्ट करें, कव्वाली का। कजाली का। अच्छा कजाली का मुझे नजर नहीं आ रहा। आप स्क्रीन जी देखिए जी जी स्क्रीन पे। कजाली का काफ हरफे जर है, दाली का इसमें इशारा बाईद, और ये इसमें इशारा बईद और काफ की वजह से मजरूर हुआ। ठीक है, काला फेल जार मजरूर अभी इसमें मुरकब पहले कुछ बना लेते हैं, जारी। ये जो कव्वाली का है ना ये बन जाएगा आगे जो काला फैल आ रहा है उसी के लिए एक मफूल मुतलक की सिफत बन रही है ये, यानी कौलन, उसकी मफूल मुतलक कौलन था उसकी सिफत है ये। आगे काला पे आ जाए। काला फेले माजी नाकिस, और अच्छा नाकिस ना काफ साथ है, फिर ऐसे लगता है काना यकूनु की बात हो रही है। अच्छे नाकिस नहीं कहें। जी हाँ नाकिस वो उस वजह से कि आपने तो आई थिंक वाव को जहन में रखे का है ना, वो भी अजवक बनेगा, नाकिस तो फिर भी नहीं बनेगा ना। ठीक है, ये तो वो काफ काला नाकिस सिर्फ उस लिए जो कहें जब ठीक काना यकूनु आ जाए। है। अब इसके रूट लेटर्स बताएं। काफ लाम हुआ इसका फाइल, और बाप इसका काला यकुलु नून बाब नसरा। नहीं हुआ इसके अंदर फाइल नहीं होगा, अब ये इसमें ये अल्लाह दीना इससे मौसूल है ना, ये इसको बनाएंगे। इस अल्लादीन इसमें मौसूल, और मिन हरफे जर कबलिहिम जार कबलिहिम मुरकब इजाफी बनेगा, मुदाफ और मुदाफिल होकर मुरकब इजाफी होकर ये मिन हरफे जर के लिए मजरूर बनेगा, फिर बिल्कुल हरफे जर मजरूर जार प्लस मजरूर मुरक्कबे जारी होकर अल्लज़ीन से मौसूला के लिए सिला बनेगा, और मौसूल प्लस सिला मिलकर काला के लिए फाइल बनेगा, फेल फाइल फाइल बनेगा। बिल्कुल बनेगा। तो अब यहाँ पे अलजीना का इराब क्या है? अल्लज़ीन का एराब यहाँ पे होगा, फाइल का एराब रफा होता है। जी तो ये मरफू है, ठीक हो गया। आगे मिसला कौलिहिम, हाँ मेरे पास छोटी आ रही है इसके। जी मिसला भी स्पेशल मुदाफ है, और कौलिहिम मुदाफ प्लस मुदाफ स्पेशल किस लिहाज से आपने कौलिहिम कहा, मुझे समझ नहीं स्पेशल क्यों। स्पेशल क्यों इसमें क्या मिसला स्पेशलिटी। मतलब इसमें ना जैसे जो मुदाफ बनते हैं, नहीं जर्फ होते हैं, वो जर्फ मुदाफ होता है ये ना? जर्फ नहीं है, ये जर्फ ये नहीं है, जर्फ, ये जी, ये जर्फ नहीं है, वो जर्फ आएगा तो जब हम नॉर्मल है। स्पेशल हाँ जी फिर हम कह सकते हैं बिल्कुल जी कौली है। कौल फेल है, और हिम इसका मफूल है। नहीं, कौल अच्छा एक और चीज बताती चलूं कि कौली में ये जो जजम आ रही है ना वाव के ऊपर, जो फेल माजी है उसका पहले सीगे में कभी भी जजम नहीं आती।
या कौल, जो कौलन मैंने भी बोला था ना मफूल मुतलक, कौल जी कौलन, ये कौल है, वही है कौल। अच्छा, ये इसम तो ये इसम है जी, बिल्कुल, ये अलग से एक मरकब इजाफी है। जी, इसम प्लस इसम मरकब इजाफी, ठीक है। और ये फिर मुदाफ के लिए मुदाफिले बनेगा, और मुदाफ मुदाफिले मिलाकर ये मरकब इजाफी। ये हम जी मरकब इजाफी होके, ये भी मफूल मुतलक आप कह लें, ये बल्कि इसको आप मफूल मुतलक बना सकती है क्योंकि उसी का कौल आ रहा है ना, काला का ही मफूल वो आ रहा है, मस्तर कौल। ठीक अच्छा, है, तो ये मफूल मफूल मुतलक की या तो सिफत बना लें। एक राय में ये भी कहा जाता है कि ये जो कजाली का है ना उसका बदल है इसी तरह, तो इसी तरह को ही एक्सप्लेन किया जा रहा है आगे की क्या चीज, इसी तरह तो बदल बना लें, या फिर वो जो कौलन मफूल मुतलक बनाया था उसकी दूसरी सिफत बना लें, तो दोनों तरह से तरकीब की जा सकती है। बहरहाल तो ये एंड पे आप कौन सा पूरा जुमला बना, ये जुमला फेलिया बना। आप ट्रांसलेशन करें। इसी तरह कहा उन लोगों ने जो मिन कबलिहिम उनसे पहले थे, मिसला बानिन कौलिहिम उनकी जैसी बात। ठीक, अब मैंने तो अल्फाज थोड़े से आगे पीछे किए हैं ताकि वो एक, जब हम उर्दू, अभी तो आपने लफ्जी तर्जुमा किया ना, तो जब उर्दू की लहजे हम समझ सकें, इसी तरह उनकी जैसी बात कहते हैं वो जो नहीं, जो उनसे पहले थे, जो इनसे पहले भी लोग थे वो भी इसी तरह की बात कहा करते थे या कहते थे, तो इसको आसान ऐसे आप समझ लें कि ऐसी ही बातें वो भी कहते थे जो उनसे पहले थे। तो ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे ये 2 स्लाइड्स आपकी हुई, जजाकला खैर सिस्टर। अगला हिस्सा जो है ना अभी सिस्टर मोमिना, अगर आप ट्राई करें जी मैम, ठीक जी, आप स्टार्ट करें, फिर इसके बाद सिस्टर खालिदा, इंशाल्लाह आप रेडी रहिएगा। तशाबहत कुलूब कुलूब हूँ, तशाबहत जो है फेल माजी मुअन्नस गायब का सीगा तफाउल से है, और ये कुलूबुहुम जो है मुरक्कब इजाफी होकर इसका फाइल फेल अच्छा, मैं आपसे हमने ये पूछूं कि इसने, आपने बाप बताया मुझे। जी मैम तफाउल हाँ बिल्कुल ठीक, अगर मैं आपसे ये कहूं कि आपने इसको फिर मुदारे क्यों नहीं कहा, मैम, अक्सर मुझसे क्योंकि इसमें एक तो आखिर में जज़ा मारी ता मिल रही ना, वो मुअन्नस का शादी जी आखिर में जो बड़ी ता आ रही है ना, ये इंडिकेशन मिल रहा है हमें कि ये फिर माजी है। माजी बिल्कुल है ठीक, जी। बिल्कुल ठीक। और ये फेल अपने फाइल से मिलकर जुमला फेल या मुतरिजा बनेगा अच्छा, ये जो आपने कुलूबुहुम को बता दिया कि ये क्या चीज़ है। जी, मरकब अच्छा इजाफी होके फाइल है इसका, बिल्कुल ठीक, अब ये पूरा एक जुमला बन गया, जुमला जुमला फेल। बन गया और ये ठीक जुमला मुतरिजा हो गया। ठीक है। उनके दिल एक दूसरे जैसे हो गए, क्या मुशाबहत एक दूसरे से मिलते जुलते हैं या एक ही जैसे हैं, मतलब जो उनसे जैसे पहले थे जो ये ऐसी बातें करते थे, और जो ये जो अभी ऐसी बातें करते हैं, ये सब एक, इनके जिल, इनके दिल एक ही जैसे हैं, मिलते जुलते हैं। ठीक हो गया, अगला हिस्सा करें। हद हद पे तहकीक है, माजी के साथ आता है, और बयना इसमें बयना और ना जमा मुतकलम की जमीर जुड़ी हुई है, तो ये बयना जो है फेल माजी है, बा यू या नून बाब तफील से है, नहनु फाइल है इसमें, ना नहनु फाइल है जी। अच्छा, अब यहाँ पे दो, ज़रा तशदीद को ज़रा एक्सप्लेन करें, ये पहली वाली तशदीद क्यों है। मैम ये बयना तो ये जो है जो पहली जमा वाली मुत शब्द है, ये पहली वाली शब्द क्या एक्सप्लेन कर रही है आपको, क्या बता रही है, क्यों है मैम ये तो इस तफील की है तफ़ील किया, बयना, दूसरी तशदीद क्यों है। दूसरी ये नून और जो इसमें सेगा वाले वो था तो वो दोनों को मिला के मदगम हाँ, कर क्योंकि दिया गया इसमें दो नून आगे, एक नून रूट लेटर था और एक नून नहनू वाला था, तो दो नून अगर जी, आए नहनु तब वो वाला शब्द आ गई। वेरी तो गुड, अब आ दोनों जाए अल आयात पे। अल आयाती यहाँ पर जो है महलन ये मंसूब है, लफ्जन ये मंसूब, महलन जो है तो ये मंसूब है और ये मफूल भी बन रहा है। ये हाँ मजरूर और मंसूब हालत में ऐसे ही लिखा जाता है, तो इस वक्त ये मंसूब है। ठीक हो गया, क्योंकि ये मफूल और बन रहा है।
लिय कौमिन, ये जार मजरूर है और ये जो है मुतालिक हो जाएगा, और यू क़िनूना फेल मुजारे है, जमा मुज़क्कर गायब का, हम फाइल है इसमें, और फेल फाइल होकर ये जुमला फेलिया होकर ये सिफत बना कौमिन की, क्योंकि कौमिन जो है इसके बाद नकरा इसमें रहा है ना, ये इसकी सिफत बनता है जो पूरा जुमला ठीक फेलिया। फिर तब इसके बाद अब जो है ये जार मजरूर ये मुतालिक हो जाएगा बैयना फेल के। है, मौसूल सिफत मिलके पहले हम इसको मजरूर करते हैं, क्योंकि अब उस जुमला फेलिया को हम महलन मजरूर कहेंगे। जी महलन मजरूर करेंगे, फिर अब ये इसको जो जार है जी मजरूर को मुतालिक बना देंगे। मौसूल सिफत मिल के फिर मजरूर हो गए, अब ये मुतालिक, फिर एंड फेल कौन फायल सा? मफूल और मुतालिक मिलकर जुमला फेलिया होकर ये जुमला फेलिया बना और ठीक है, ठीक जुमला मुस्तानिफा भी बना। हो गया ट्रांसलेशन। बेशक हमने उन लोगों के लिए आयात खोल कर बयान कर दी है जो यकीन करते हैं। जो यकीन रखते हैं, बिल्कुल। अच्छा, आपने ये क्यों नहीं कहा कि हमने बयान की, आपने कहा हमने बयान कर दी है, पद मैम कद आया है ना, हो आया चुका, है। कद चुके अब इसका मतलब हम, जो हाँ, कंफर्म। ये काम हो चुका, 100% इसको माजी करीब में ले जाएंगे कि ऐसा हो चुका है, तहकीक जी हमने बयान कर दी है। हमने बयान की, अब ये नहीं पता कब की, बस की, कर दी है, इसके अंदर भी एक जोर पैदा हो गया कि हमने ऐसा कर दिया है। ठीक हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे हमारी ये आयत नंबर, ये भी आयत कंप्लीट हुई। जजाकल्लाह खैर सिस्टर मोमिना। यहाँ पे मैं ये यूकिनून जो है ना, इसके बारे में बताऊंगी कि ये जो शुरू में जा था, ये वाओ में कैसे तब्दील हुआ। तो यहाँ पे वाओ साकिन और या साकिन के कुछ रूल है, वो आपसे दोनों ही कवर हो जाएंगे इंशाल्लाह। वाओ सा काफ एक रूट लेटर लिया मैंने, और ये या काफ नून। तो यहाँ पर अब क्या है कि मिफाल का वजन, ठीक, ये जर्फ का भी बनता है और इस्मुल आला का भी बनता है। जर्फ और इस्मुल आला का ये जो वजन है, ये दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। तो उसके लिए फिर क्या है कि उसके मुताबिक हमने वाओ को जब रूट लेटर पे डाला तो ये मिव साख बना। और अब यहाँ पे ये पीछे जो जेर है ना, ये वाओ से मुआफ़कत नहीं रखती, तो हमने वाओ के मुताबिक हमने इस जेर को तो तब्दील नहीं करना, क्योंकि ये एक खास वजन है। इस खास वजन, ये मीम के नीचे जेर ही हमें बता रही है कि या तो ये इस्मुल ज़र्फ़ है या फिर ये इस्मुल आला है। ठीक, तो हमने जेर को नहीं तब्दील करना, तो फिर हम क्या करेंगे कि वाओ को तब्दील करेंगे। वाओ को हम जेर के मुताबिक ले आएंगे। जेर की जो है वो दोस्ती किसके साथ है, उसकी मुवाफ़कत है या के साथ, तो हम यहाँ पे इस वाव को या में बदल देंगे। तो इस तरह से बना ये मीसाक, वाव को या में बदल दिया कसरा की वजह से, जेर की वजह से, तो मीसाक बना। दूसरी तरफ इसी तरह से जब हमने ये बाब इफाल में जब ये ढला, तो इसका भी वजन जो है युफ़ैलू है, तो युफ़ैलू ही रहेगा, जेर जबर पेश, अब हम इसको तब्दील नहीं कर सकते। ठीक, तो इसी वजन के ऊपर जब हमने ढाला या काफ नून को, तो ये बना युज़क़िनु। तो अब हम शुरू जो पहली वाली या है उसके जो ऊपर पेश है उसको नहीं बदलेंगे, क्योंकि इस पेश से ही तो हमें पता चल रहा है कि ये बाब इफाल है। ठीक है, इस पेश से ही हमें पता चल रहा है। तो अब इस पेश के मुवाफिक हर्फ को हम ले आएंगे, जो अगला या है उसको बदल देंगे वाओ में, क्योंकि पेश की दोस्ती किसके साथ है, वाओ के साथ। पेश और वाओ ये मुवाफिक हर्फ और हरकत है, तो उस या को वाओ में बदल दिया गया, तो ये बन गया यू किनू। तो इसी से आप इसका जमा का सीगा बना दें, ये तो पहला सीगा है, इसी को जब आप जमा जो मुजक्कर का सीगा है, हुम का सीगा, यू किनू ना, तो ऐसे फिर बना। ठीक, तो साथ साथ, ताकि मैं ये इसलिए ये स्लाइड्स भी ला रही हूँ, ताकि आपका जो हम जिन लेक्चर्स में ये चीजें कवर की है ना, सारे अजवाब हमने किया, नाकिस किया सब कुछ, तो ये आपके रूल्स भी ताकि साथ साथ रिवाइज होते जाए, भूले ना आप लोग। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम ये लास्ट आयत करते हैं, जिससे से खालिदा आप आ जाए। अस्सलाम मिस मैं वालेकुम करूंगी कवर वरहमतुल्लाह। सबूरी। दूसरी कौन सी सिस्टर है? समीना अहमद। ये छोटी सी आयत है, इसको मैं डिवाइड भी करूँ तो कैसे करूँ? या फिर ये कि पहली स्लाइड सिस्टर खालिदा आप कर लें, दूसरी स्लाइड सिस्टर समीना आप कर लीजिएगा। फिर सिस्टर समीना ने कहा है या किसने कहा है? सायरा सिस्टर सायरा ने कहा है। अच्छा मैंने भी सिस्टर अंडर्स किया हुआ था, बहरहाल मैं चले नेक्स्ट टाइम कर लूंगी, कोई मसला नहीं। जी, ऐसा करते हैं अभी सिस्टर खालदा ये वाली स्लाइड आप कर ले, और नेक्स्ट जो स्लाइड आएगी वो सिस्टर सायरा फिर आप कर लीजिएगा इंशाल्लाह। जी बिस्मिल्लाह सिस्टर शम्सा, मेरा रहमान। क्या रोल नंबर निकल तो नहीं गया?
नहीं, आपका इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में आएगा, रोल नंबर 5 है ना आपका जी जी इंशाल्लाह। इन्ना अरसलना का बिल हक्के बशीरम व नजीरन, इन्ना हक्के मुशबा बिल फेल, और इसके साथ ना ज़मीर अटैच है और ये इस्मो इन्ना बन जाएगी। परफेक्ट। अगेन अरसला अरसल अरसलना का अरसला युरसलो बाबे फाल से है, फेल माजी, रा सीन लाम इसका रूट वर्ड है, जी और अरसलना फेल माजी वाहिद बाब, कौन से बाब से है? वाहिद बाबी फाल ठीक, फाइल वाहिद होगा इसके अंदर। डॉक्टर आई। क्या बताया आपने? वाहिद मुतकल्लम वाहिद मुतकलम, वाहिद होगा इसमें, ये नून आ रहा है ना, ना जमा मुतकल्लम सॉरी। हाँ जमा मुतकलम, यानी नहनु इसके अंदर आ रहा है। ठीक जी, आगे ये का की जमीर, का अटैच में मफूल बही बनेगी और ना इसका फाइल होगा जी ना बिल्कुल हूँ। ठीक। बिलहक्की, बिल हक की बा जा रहा, हक की मजरूर, जार मजरूर मुतले के फेल। ठीक हो गया। नेक्स्ट बशीरम व नजीरन, बशीरन फईलुन के वजन पे है और बिल्कुल, नजीरन तो ये ये भी फ्रेंड, बशीरन दोनों ही फ्राइम मुताफ के वजन पे है। ठीक है, वो आत्फा और ये मतूफ नजीरन, मुरक्कबे मिलकर ये मफूल भी ही बनेंगे अरसलना के। अच्छा, इसको ना हाल बनाया गया है, हाल बनाया हाल गया कि हाँ, ये जो का की जमीर है ना उसके उस वो जो हाल है, और ये इसलिए मंसूब है क्योंकि ये दोनों हाल बन रहा है, ये पूरा मरकब अदफी हाल बन रहा है, जुल हाल, ये जो काफ की जमीर है ये जो मफूल बन रहा है उसके लिए, कि आपको हमने भेजा तो किस हाल में भेजा। ठीक, तो आगे काफी ये हाल पूरा कौन सा बन जुमला गया, बना? ये पूरा जुमला जो है जुमला इस्मिया बना। नहीं, एंड पे नहीं जाए अभी, सिर्फ अरसल ना का ये जो है, यहाँ से ये पूरा कौन सा जुमला बना? अटकलना का जुमला फेलिया बना हाँ, अब इस जुमला और फेलिया को आप कुछ बनाएं, खबरों ये खबरों इना बन गया, बिल्कुल ठीक। अब एंड पे कौन सा जुमला बना? इसम इना खबर इना। जुमला इस्मिया। आप ट्रांसलेशन करें। बेशक हमने भेजा आपको आपके साथ डराने वाला नहीं खुशखबरी देने वाला और बशीर बशीन खुशखबरी देने वाला और बहुत ज्यादा खुशखबरी देने वाले और डराने वाले है बिल्कुल ठीक, ना, बहुत ज्यादा वो बॉल पे तो करती क्योंकि का फाइल है। के वजन पे है ना, बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पे मैंने ये लिखा कि हमने ही भेजा, ये ही का जोर मैंने क्यों दिया? बिल हक्की की वजह से नहीं पहले नहीं नहीं इसम क्योंकि फिर यहाँ पे ना दो बार बशीर नहनु आ रहा है, एक इन्ना के अंदर भी नहनु की जमीर है जो इसम इन्ना बन रहा है, हाँ और अरसल ना सही के अंदर भी ना है। हमने हमने अच्छा भेजा, हमने हमने को दो को जोर जोर डाल दे कि हमने ही भेजा। अच्छा ठीक है, सही, दो बार बेशक नहनु आ हमने रहा है ही तो इसके भेजा अंदर भी, आपको हाँ, एक आपके जोर, साथ एक इसके अंदर बहुत बेशक ज्यादा की वजह से, देखिए ताकीद आई है खुशी इस जुमले के अंदर, कितनी ताकीद है, एक बेशक की वजह से ताकीद है, एक दो बार नहनु मिलती आया उस वजह से ताकीद है, और एक यहाँ पे फाइल के वजन आए हैं तो उसकी भी है। ताकीद है, तो यहाँ पर माशाल्लाह साहब में काफी ताकीद आई हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे ही हमारा हिस्सा कंप्लीट हुआ, जजाकल्लाह खैर सिस्टर खालिदा। अभी नेक्स्ट सिस्टर सायरा इसको कंप्लीट कर दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वाव हरफे इस्तनाफिया, लाम नफी का, अच्छा, तुस ये अतफ अलू मुजारा भी इस्तनाफ कर लें बेशक, या अतफ कर लें आगे ला। अतफ है, ला नफी का है, तुस अलू ये फेले मुजारे मजहूल है, सीन हमजा लाम मादा और अंता इसमें नाइबुल फाइल है। परफेक्ट। अच्छा, ये बाब कौन सा है? बाब फा साला यस अलू वेरी गुड, माशाल्लाह बेहतरीन। आगे आन, अन हरफे जार है और अस्हाबी ये मुजाफ है, अल जहीमी ये मुजाफ इले है, मुजाफ अपने मुजाफ इले से मिलकर
अन के लिए मजरूर, जार अपने मजरूर से मिलकर तुस अलू के मुतालिक हो जाएगा। वेरी गुड। अब एंड पे पूरा कौन सा जुमला बना? तुस अलू ये अपने नाइबुल फाइल और मुतालिक से मिलकर जुमला फेलिया। ठीक, ट्रांसलेशन करें। जी, और ना आपसे सवाल किया जाएगा जहन्नम के साथियों के बारे में। बिल्कुल ठीक। और आपसे नहीं पूछा जाएगा या आप सवाल नहीं किए जाएंगे, किसके बारे में नहीं किए जाएंगे? जहन्नुम वालों के बारे में या दोजख वालों के बारे में आपसे पूछा नहीं जाएगा। ठीक हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे हमारी 119 आयत भी कंप्लीट हो गई। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर सायरा। इसका अब हम रिकैप देख लेते हैं। आयत नंबर 116 में हमने सीखा कि अहले किताब के अकीदे औलाद इलाही की तरदीद, जो वो कहते थे कि अल्लाह ने बेटा बना लिया, उसकी तरदीद की गई। और आयत नंबर 117 में अल्लाह ताला का कायनात को अदम से वजूद में लाना और तकमील अमर के लिए हुक्म कुन फरमाना, किसी भी काम के लिए उसको बस कुन फरमाना। और आयत नंबर 118 में मुशरकीन के बेहुदा मुतालबात और उनके जवाब, क्या थे वो मुतालबात कि अल्लाह हमसे कलाम क्यों नहीं करता, हमारे लिए कोई निशानी क्यों नहीं भेजता, इस तरह के मुतालबात। और यकीन वालों के लिए वाज निशानियां, कि जो तो अल्लाह पे यकीन रखते हैं अल्लाह ने उनके लिए निशानियां वाज करके भेज दी हैं, आयात कह लें या निशानियां कह लें। और आयत नंबर 119 में है कि रिसालत मोहम्मदी की तस्दीक, अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी देने वाला और डर सुनाने वाला बना के भेजा, तो कंफर्म हो गया करीम सल्लम की रिसालत का। और इसके अलावा कि अम्बिया से जो अम्बिया से मुनकरीन के बारे में पूछा नहीं जाएगा कि अल्लाह नबियों ने अपना अपना जो पैगाम था वो पहुंचा दिया, रिसालत का हक अदा कर दिया, अब उनसे नहीं पूछा जाएगा कोई इस्लाम क्यों नहीं लाया या कोई क्यों नहीं उनका इस्लाम में क्यों नहीं आया, उसके बारे में नहीं पूछा जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा यहाँ पे 4 आयात कंप्लीट हुई। दुआ मांग लेते हैं। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا كثيرا. آمين وإياكم.